अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एम के अब्दाल बर्ड्स में तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला के फ़ज़ल और उसके करम से तमाम दोस्त और साथी जहाँ पे भी होंगे इंशाल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। तो दोस्तों, मैं आज आपको अपनी एक फ़ीमेल का मैं इलाज करके दिखाऊंगा इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और माशाल्लाह से बिल्कुल फ़िट फाट हो गई है। जी दोस्तों, आपने कोई भी परिंदे रखे हों, वो परिंदे बीमार भी होते हैं, जान होती है उनमें, बीमार भी होते हैं, सेहतमंद भी होते हैं, और जिनकी ज़िंदगी नहीं होती वो एक्सपायर भी हो जाते हैं, और जिनकी ज़िंदगी होती है अल्लाह ताला की ज़ात की तरफ से वो सेहतमंद हो जाते हैं। लेकिन आपको इलाज का पता होना चाहिए, इलाज करना आना चाहिए आपको, और ये नहीं होना चाहिए कि आपने बस परिंदे रखे हुए हैं तो आपको कुछ भी नहीं पता कि सिर्फ परिंदे ही रखे हुए हैं, वो बीमार हो गया तो आपको पता ही नहीं कि क्या करना है क्या नहीं करना। चैनल पे जो नए हैं दोस्त, उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें दोस्तों के साथ, और जनाब बेल के बटन पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ओके करें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप दोस्तों को सबसे पहले और बर वक्त मिल सके। और इसी तरह अच्छी और मालूमाती आपको वीडियो इंशाल्लाह दिखाते रहा करेंगे, अपलोड करते रहा करेंगे। आप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, ये येलो की फ़ीमेल मेरे पास जो है ना वो बीमार हो गई थी, तो इसे एकदम से जो है ना वो बुखार हुआ और इसका जो पट्टे हैं ना उन पे वो अफेक्ट हुआ, और ये उड़ना भी छोड़ गई, चलना फिरना और खाना पीना भी छोड़ गई। तो बस ये नीचे ये देखें ऐसे ही बैठी रहती है, और ये बिल्कुल ब्रीडर पेयर है मेरे पास, माशाल्लाह से पुराना पेयर है अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी अच्छी एवरेज के साथ ये ब्रीड करता है हर सीज़न में। तो ये जो है ना वो इस तरह बीमार हो गई थी, तो इंशाल्लाह ये अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाएगी। इसका इलाज करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल फिट फाट हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको मैं दोबारा फिर किसी वीडियो में बताऊंगा कि इसका इलाज जो मेडिसिन मैंने यूज़ किया, अभी तो फ़िलहाल मैं इसको इंजेक्शन लगाऊंगा और फिर देखेंगे इसकी कंडीशन, और आपको भी दिखाऊंगा कि इसकी क्या कंडीशन है। लें जी दोस्तों, ये फ़ीमेल को हाथ में पकड़ लिया है और अब इसको इंजेक्शन लगाएंगे इंशाल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह एक ही इंजेक्शन से ये बिल्कुल फिट फाट और अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद हो जाएगी इंशाल्लाह, रिकवरी शुरू कर देगी। तो ये इंजेक्शन आपने लगाना है। इंजेक्शन का मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा इंजेक्शन है। आपने ये इंजेक्शन जो परिंदे की सीने की हड्डी होती है ना, जो सिप निकल आती है, वो सिप का जो गोश्त होता है उस गोश्त के अंदर आपने इंसुलिन वाली सिरिंज इस्तेमाल करनी है, और वो इंसुलिन वाली जो सिरिंज है वो भी पूरी आपने अंदर नहीं घुसानी, वो उसको सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना वो आपने एंटर करना, और जल्द के अंदर आपने वो इंजेक्ट करना है। जो भी दवाई है वो आपने जल्द के अंदर इंजेक्ट करनी है। और आप देख सकते हैं कि इसको इंजेक्शन लगा के और ऊपर से इसको मसल दें, बस यही इंजेक्शन लगाना था, और अल्हम्दुलिल्लाह अब ये फिट फाट हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, माशाल्लाह आप देख सकते हैं कि फ़ीमेल अब अपनी जो है ना वो हालत में वापस आ रही है माशाल्लाह से। ऊपर स्टिक पे बैठी हुई है और जनाब मूवमेंट भी कर रही है, कमज़ोरी है अभी, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कर दिया इसने रिकवरी। तो ऊपर स्टिक पे भी बैठ रही है माशाल्लाह से, खा पी भी रही है, लेकिन अभी जो है ना वो उसकी वो जान अभी वापस नहीं आई जो उसकी होनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल फिट फाट हो जाएगी माशाल्लाह से। अभी आपको दोबारा से आपको इंशाल्लाह वीडियो दिखाएंगे इसकी। लें जी, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं आप, माशाल्लाह से खा पी रही है और बिल्कुल माशाल्लाह फिट फाट खा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तकरीबन जो है ना वो 70% जो है ना ये इसने कवर कर लिया अपना, जो इसकी सेहत ख़राब हुई थी। तो इंशाल्लाह ये मज़ीद और भी बेहतर हो जाएगी इंशाल्लाह उल अज़ीज़। तो जैसे ये इंशाल्लाह बिल्कुल फिट फाट होगी तो फिर भी आपको इंशाल्लाह इसकी वीडियो दिखा दूंगा, लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फिट फाट है। तो इजाज़त दें, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़, जज़ाकल्लाह।